بسم الله الرحمن الرحيم وقولهما داد وپذیرفت بلا ميم بعد دادي وپذیرفتي اي اذا قيل للمرأة خيشتن رابزني بفلان دادي فقالت داد ثم قيل للآخر پذیرفتي فقالت پذیرفت بحذف الميم يصح النكاح كبيع وشراء اي اذا قيل للبائع فروختي فقال فروخت ثم قيل للمشتري خريدي فقال خريد يصح البيع لا بقولهما عند الشهود ما زنوا شوهم وقولهما اور شوہر اور بیوی کا قول داد اور پذیرفت بغیر میم کے دادی اور پذیرفتی کے بعد ای اذا قال اذا قیل للمرأة یعنی جب عورت سے کہا جائے خیشتن را بزنی بفلاں دادی تم نے اپنے آپ کو فلاں کی زوجیت میں دے دیا فقالت عورت کہے داد دے دیا ثم قیل للآخر پھر دوسرے سے کہا جائے پذیرفتی تم نے قبول کر لیا فقالا پذیرفت وہ کہے قبول کر لیا بحذف المیم میم کے حذف کے ساتھ یصح النکاح تو نکاح صحیح ہو جاتا ہے جیسا کہ بیع اور شراء ای اذا قیل للبائع یعنی جب بائع سے کہا جائے فروختی کیا تم نے یہ سامان فروخت کر دیا فقال فروخت وہ کہے فروخت کر دیا ثم قیل للمشتری پھر مشتری سے کہا جائے خریدی کیا تم نے خرید لیا فقال خرید اس نے کہا خرید لیا یصح البیع تو بیع صحیح ہو جاتی ہے نہ کہ شوہر اور بیوی کے گواہوں کے سامنے ما زنوا شوہم کہنے سے وقولهما داد و پذیرفت بلا میم بعد دادی و پذیرفتی ایک مرتبہ اس کا ترجمہ اور دیکھیں اور شوہر اور بیوی کا قول داد اور پذیرفت بغیر میم کے دادی اور پذیرفتی کے بعد یعنی جب عورت سے کہا جائے خیشتن را بزنی بفلا دادی کیا تم نے اپنے آپ کو فلا کی زوجیت میں دیا فقالت عورت کہے داد دے دیا ثم قیل للآخر پھر دوسرے سے کہا جائے پذیرفتی کیا تم نے قبول کیا وہ کہے پذیرفت قبول کیا میم کے حذف کے ساتھ نکاح صحیح ہو جاتا ہے جیسا کہ بیع اور شراء یعنی جب بائع سے کہا جائے فروختی تم نے فروخت کر دیا فقالا فروخت بائع کہے فروخت کر دیا ثم قیل للمشتری پھر مشتری سے کہا جائے خریدی کیا تم نے خرید لیا فقالا وہ کہے خرید لیا یصح البیع تو بیع صحیح ہو جاتی ہے لا بقولهما عند الشهود ما زنوا شوهم نہ کہ شوہر اور بیوی کے گواہوں کی موجودگی میں ما زنوا شوهم کہنے سے یہ جو مسئلہ ہے قولهما سے مصنف نے جو ذکر کیا ہے سب سے پہلے تو یہ بات سمجھیں کہ اس کا جو عطف ہے وہ ہے مصنف کا جو قول ما قبل میں آیا ہے زوجتو و تزوجتو پیچھے جو آیا تھا ہوا ینعقد بایجاب و قبول لفظهما ماض ایجاب اور قبول کے ذریعے نکاح منعقد ہو جاتا ہے اب ایجاب و قبول کے دونوں لفظ جو ہیں ماضی کے ہوں جیسے زوجتو اور تزوجتو اسی پر جو ہے اس کا عطف ہو رہا ہے مطلب کیا ہے مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے نکاح ماضی کے ان الفاظ کے ذریعے سے منعقد ہوتا ہے جیسے نکاح ماضی کے ان الفاظ کے ذریعے سے منعقد ہوتا ہے جن کے ساتھ ضمیر متکلم لگی ہوئی ہو جیسا کہ زوجتو کے اندر بھی ضمیر متکلم ہے اور تزوجتو کے اندر بھی ضمیر متکلم لاحق ہے تو مطلب یہ ہوا کہ جیسے ان الفاظ کے ذریعے سے نکاح درست ہو جاتا ہے ماضی کے ان الفاظ کے ذریعے سے نکاح درست ہو جاتا ہے جن میں ضمیر متکلم لاحق ہوتی ہے
ऐसे ही उन अल्फाज के जरिए से भी निकाह मुनक़िद हो जाएगा जिनके साथ में ज़मीर मुतकल्लिम लाहिक न की गई हो, जैसा कि दाद और पज़ीरफ्त। दाद के माना दे दिया, पज़ीरफ्त के माना कबूल कर लिया। तो आप यहाँ पर देखें कि ये जो है मुतकल्लिम के सीगे फ़िलहाल नहीं है, यानी ज़मीर मुतकल्लिम इनके साथ में लाहिक नहीं है। जब ये दोनों जुमले इस्तिफ़ाम के जवाब में हो तो निकाह मुनक़िद हो जाता है। इस्तिफ़ाम के जवाब में मतलब क्या है, किसी ने औरत से मिसाल के तौर पर ये बात पूछी, खेशतन रा बजनी भी फला दादी, क्या तुमने फला के जोजियत में अपने आप को दे दिया। औरत ने ये सुनकर के कह दिया दाद, मैंने दे दिया। तो उसको असल तो कहना चाहिए था दादम, मैंने दे दिया ज़मीर मुतकल्लिम, लेकिन उसने मीम के हजफ के साथ, मुतकल्लिम की ज़मीर के हजफ के साथ सिर्फ कह दिया दाद। फिर इस शख्स ने मर्द से पूछा, पज़ीरफ़्ती, क्या तुमने इनको अपनी ज़ौजियत में कबूल किया। तो इस मर्द को कहना चाहिए था पज़ीरफ़्तम, मैंने कबूल किया, लेकिन मीम के हजफ के साथ इसने भी बोला, ज़मीर मुतकल्लिम को हजफ करके इसने बोला पज़ीरफ़्त, कबूल कर लिया। तो बग़ैर मीम के बोलने से भी निकाह मुनक़िद हो जाएगा। इसकी वजह क्या है, वजह इसकी ये है कि जब औरत से वे बात पूछी जा रही है, खेशतन ला बजनी बिफुला दादी, क्या तुमने अपने आप को फलां की ज़ौजियत में दे दिया, तो अब औरत जो जवाब दे रही है तो जाहिर है कि औरत जवाब अपने बारे में देगी, किसी और के बारे में जवाब नहीं दे रही है। लिहाजा मुतकल्लिम के सीगे के साथ इस्तेमाल करें तब भी दुरुस्त है, बग़ैर मुतकल्लिम के बोले ज़मीर मुतकल्लिम के तब भी दुरुस्त है। ऐसे ही जब मर्द से उसने पूछा है पज़ीरफ़्ती, क्या तुमने इसको कबूल किया, मर्द कहता है पज़ीरफ़्त, कबूल किया, तो जाहिर है सवाल करने वाला जो शोहर से पूछ रहा है वो औरत को उसकी अपनी मिल्कियत में लेने के लिए, अपनी ज़ौजियत में लेने के लिए पूछ रहा है कि क्या तुमने इसको अपनी ज़ौजियत में लिया। अब जाहिर है मर्द ऐसी सूरत में जब जवाब देगा तो अपने ही लिए जवाब देगा, किसी और के लिए जवाब नहीं देगा। इसलिए ज़मीर मुतकल्लिम बोले तब भी निकाह दुरुस्त हो जाता है, और मुतकल्लिम का सीगा ना बोले तब भी निकाह दुरुस्त हो जाएगा। क्योंकि औरत अगर ईजाब कर रही है वो भी अपने लिए कर रही है, मर्द अगर ईजाब कर रहा है वो भी अपने कबूल कर रहा है, वो भी अपने लिए ही कबूल कर रहा है। दूसरी चीज़ क्या है, ये बात समझने की है कि यहाँ पर मुसन्निफ़ ने कहा वक़ौलुहुमा, उन दोनों का कौल, इससे पता चला कि निकाह जो है दोनों अल्फाज के मजमूए से मुनाकिद होगा, सिर्फ एक लफ्ज से निकाह मुनाकिद नहीं होगा। चुनांचे अगर औरत से पूछा खेशतन ला बिज़नी बिफुला दादी, क्या तुमने फ़लाँ को फ़लाँ की ज़ौजियत में अपने आप को दे दिया, औरत ने कह दिया दाद, मैंने दे दिया, तो इससे निकाह मुनाकिद नहीं होगा सिर्फ। या शोहर से उसने पूछा, औरत से नहीं पूछा है, सिर्फ शोहर से पूछता है क्या तुमने फ़लाँ को अपनी मिल्कियत में, अपनी ज़ौजियत में ले लिया, कबूल कर लिया, उसने कहा पज़ीरफ़्त, मैंने कबूल कर लिया, तो सिर्फ शोहर के कहने से भी निकाह मुनक़िद नहीं होगा। निकाह मुनक़िद कब कब होगा, जबकि औरत की तरफ से भी दाद पाया जाए और मर्द की तरफ से भी पज़ीरफ़्त पाया जाए, तब निकाह मुनक़िद होगा, सिर्फ एक के कहने से निकाह मुनक़िद नहीं होगा। लेकिन ये जो मसला बयान किया गया, ये मसला उस सूरत में है जबकि दादी जो औरत से पूछ रहा है खेशतन रा बिजनी बिफुला दादी, ये पूछने वाला शोहर के अलावा, अगर इस्तिफाम करने वाला खुद शोहर है और वो औरत से कह रहा है खेशतन रा बिजनी बिफुला दादी, खेशतन रा बिजनी बिमन दादी, क्या तुमने अपने आप को मेरी ज़ौजियत में दे दिया। अब औरत कहती है दाद, मैंने दे दिया, तो निकाह मुनक़िद हो जाएगा। अगर दो गवाह मौजूद हैं तो निकाह मुनक़िद हो जाएगा, अब शोहर के अलग से पज़ीरफ़्त कहने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये जो हम बात कह रहे हैं कि क़ौलुहुमा से इस बात की तरफ इशारा है कि दोनों के कौल से, दोनों के कौल के मजमूए से निकाह मुनक़िद होगा, सिर्फ एक के कहने से निकाह मुनक़िद नहीं होगा। तो ये उस सूरत में है जबकि इस्तिफ़ाम करने वाला, सवाल करने वाला शोहर के अलावा। कबैइन व शिराइन, जैसा कि बै और शिराई, यानी जैसे बै जो होती है
वो गाइब के सिगे से मुनाकिद हो जाती है। बे व शरा खरीद व फरोख्त गाइब के सिगे से मुनाकिद हो जाती है, ऐसे ही निकाह भी गाइब के सिगे से मुनाकिद हो जाता है। बे की मिसाल भी इन्होंने दी है, जैसे मिसाल के तौर पर बाय से कहा जा रहा है फरोख्ती, क्या तुमने फरोख्त किया, उसने बगैर मुतकल्लिम के कह दिया फरोख्त, मैंने फरोख्त किया। ऐसे ही अगर मुश्तरी से कहा जाए खरीदी, क्या तुमने खरीद लिया, मुश्तरी ज़मीर मुतकल्लिम लाए बगैर कहता है खरीद, मैंने खरीद लिया, यसीहुल बैत, तो बै सही हो जाती है। तो जिस तरीके से बै जो है इसके लिए मुतकल्लिम का सीगा इस्तेमाल करना ज़रूरी नहीं है, बगैर मुतकल्लिम के सीगे के भी बै व शरा दुरुस्त हो जाती है, ऐसे ही निकाह भी बगैर मुतकल्लिम के सीगे के दुरुस्त हो जाता है। ला बिकौलिहिमा इंद शुहूद मा ज़नु शुवैम, ना के इन दोनों के गवाहों के सामने मा ज़नु शुवैम कहने से। यह मसला ये है, अगर मर्द और औरत गवाहों के सामने निकाह का इकरार करते हैं और मा ज़नु शुवैम कहते हैं, यानी ये बात कहते हैं कि हम दोनों मियाँ बीवी हैं, तो मसला ये है कि महज इन लोगों के निकाह का इकरार करने की वजह से निकाह मुनाकिद नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसलिए कि इकरार जो होता है वो साबित शुदा चीज़ों को जाहिर करता है, इंशाए निकाह सिर्फ इकरार के ज़रिए से नहीं होता है। इकरार का जो मकसूद होता है वो साबित शुदा चीज़ को जाहिर करना होता है, इंशा उसका मकसूद नहीं होता। तो इकरार के अल्फाज अगर ये बोल रहा है तो इंशाए निकाह इससे नहीं होगा। हाँ, एक सूरत है कि अगर इकरार जो है वो ऐसे अल्फाज के ज़रिए कर रहा है जो इंशाए अक्द पर भी दलालत करते हैं तो निकाह मुनक़िद हो जाएगा। सिर्फ माज़नो शुएम के जो अल्फाज हैं वो चूँकि खालिस इकरार हैं और निकाह से मुनाकिद नहीं होता है, लिहाजा माज़नो शुएम कहने से निकाह मुनाकिद नहीं।